अगर मुझसे नफरत करते हो तो शौक से करो। घटिया लोगों को मैं भी याद नहीं रखता। और भी मसले हैं मेरी जिंदगी में, इसलिए मैं फालतू लोगों पे अपना वक्त बर्बाद नहीं करता। और मेरे भाई, मुझे नजरअंदाज करके ये मत समझना कि मुझे कोई फर्क पड़ेगा, क्योंकि मैं भी वो जिद्दी इंसान हूँ जो अपनी अकड़ में आकर आधे खानदान से बात नहीं करता।